अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ निशा और मैं हावड़ा में रहती हूँ। आज मेरा कुकर का हैंडल टूट गया है, इसलिए मैंने खाना नहीं बनाया और बाहर से बिरयानी मंगा दी। एक टाइम के लिए खाना नहीं बनाना पड़ा तो कितना अच्छा लगता है। उस टाइम छुट्टी मिल गया और फिर देखिए ना, फिर बिरयानी बच गया था। सुबह हम लोग ने गरम करके वो खाए। हम लोग का घर में तो सबका पसंद है बिरयानी और मुझे भी बहुत पसंद। और रात में मेरा हस्बैंड एक नया कुकर लाया था सेंचुरी का। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब। बाय।